Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear students. How are you? I hope you would be fine. Take out your English textbooks. We are going to discuss a poem today, and we are going to deal with the question and answers later on. But before that, subscribe to my channel, like the video, share it with your friends, and do not skip the video. Watch it till the end, so that you won't miss any of the things that I am going to discuss today. Okay, let's start. I am going to share all the meanings of the difficult words that have been discussed in the poem, and then later we'll discuss out all the question and answers also. Okay, first of all, let us have a look over these three words that have been given to us in the box, words to know. Okay, number one is drifted. D-R-I-F-T-E-D. Drifted means carried slowly, usually by air or water. You would have noticed, students, that when the air is blowing, the leaves that have been fallen from the trees, they used to move from one place to another. So basically, it's the air that drifts the leaves from here to there. So when something is carried slowly, not in a rapid move, but carried slowly, usually by air or water, that is, it means that when something is moving due to the force of air or water, slowly, slowly, it means that it is drifting, right? किसी भी चीज का इधर से उधर मूव होना पानी या हवा की वजह से ड्रिफ्ट कहलाता है. ठीक है, यानी पानी या हवा का किसी चीज को इधर से उधर उड़ाते फिरना इज कॉल्ड ड्रिफ्टेड. राइट, देन वी हैव अ वर्ड ऑर्चर्ड. दिस इज नॉट ऑर्कर्ड, इट्स ऑर्चर्ड. ऑर्चर्ड इज अ पीस ऑफ लैंड प्लांटेड विद फ्रूट ट्रीज. सो माय डियर स्टूडेंट्स, बेसिकली ऑर्चर्ड इज एन एरिया ऑफ लैंड where fruit trees are grown, but I must tell you that it is with the exception of orange trees. Right, the area where orange trees are grown is not orchard. Orchard is a place, is a piece of land where different fruit trees except orange trees are grown. ठीक है, उस एरिया को कहा जाता है, उस पीस ऑफ लैंड को कहा जाता है जहां पर मुख्तलिफ किस्म के फल उगाए जाते हैं, उनके दरख्त होते हैं, लेकिन इसमें ऑरेंज यानी नारंगी जो होता है उसका दरख्त शामिल नहीं है. देन वी हैव नंबर थ्री, प्रिजेंट. प्रिजेंट मीन्स पुट और केप्ट इन प्रिजन. प्रिजन कहते हैं जेल को, किसी कैदी को जेल में रखने को कहा जाता है प्रिजेंट. ठीक है, जेल में कैद कर देना इज कॉल्ड प्रिजेंट. नाउ लेट्स स्टार्ट द एक्सप्लेनेशन पार्ट ऑफ दिस पोम. Students, there are only two stanzas with five lines in each stanza in this poem, and the sequence is A B C B B. That is number two, number four, and number five lines are rhyming. ठीक है, number one अलग है, number two, number four, और number five को अगर आप देखें, delight, white, sight, इन सब के जो words हैं वो rhyming हैं. और फ्रीडम ये अलग है और सिंगिंग भी अलग है. इसी तरह से यही सीक्वेंस स्टैंजा नंबर टू के अंदर भी फॉलो की गई है. ठीक है, ओके. एवरीवन सडनली बर्स्ट आउट सिंगिंग एंड आई वाज फिल्ड विद सच डिलाइट एज प्रेजेंट बर्ड्स मस्ट फाइंड इन फ्रीडम विंगिंग वाइल्डली अक्रॉस द वाइट ऑर्चर्ड्स एंड डार्क ग्रीन फील्ड्स ऑन ऑन and out of sight. Everyone's voice was suddenly lifted and beauty came like the setting sun. My heart was shaken with tears and horror drifted away. Oh, but everyone was a bird and the song was wordless. The singing will never be done. This is the name of the poet, Siegfried Sassoon. Now let us read out something about this poet and then we'll come back towards the explanation part of this poem. So my dear students, on page number 80 when you'll find about the poet
Siege Fried Sassoon, 1886 to 1967. That is, he was born in 1886 and died in 1967. Served during the First World War as a captain. At first, he was very excited and felt honored to be in the war and fighting for his country. But then, when he saw the horrors of the war at first hand, he began to speak out against it. He wrote some moving poetry about the hardships and tragedy felt in war. Here you can imagine what joy people can feel from hearing a song. ठीक है, ये Siege Fried Sassoon कौन है? इन्होंने First World War के अंदर as a captain अपनी एंट्री दी और ये बहुत ज्यादा खुश थे जिस वक्त ये वॉर स्टार्ट होने जा रही थी. जब ये उसमें एंटर हुए तो उस वक्त ये बहुत खुश थे, मगर जैसे जैसे फाइटिंग स्टार्ट हुई, जैसे जैसे वॉर स्टार्ट हुई, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की बात है, वैसे वैसे उन्होंने जब उसकी तबाहियां देखी, जब लोगों के अंदर आहोबुका देखी, जब लोगों को तकलीफ में देखा, तो उन्होंने उसी के अगेंस्ट यानी वॉर के अगेंस्ट बोलना शुरू कर दिया. और उनकी जो पोएट्री है, उनकी जो पोम्स हैं, उसके अंदर भी इसी हार्डशिप्स और ट्रेजेडी को फील किया जा सकता है. ठीक है, तो ये भी इनकी जो एक पोम है उसके अंदर भी इन्होंने इसी से रिलेटेड कुछ बात की है. क्या बात की है? लेट अस फाइंड आउट. ओके, एवरीवन सडनली बर्स्ट आउट सिंगिंग. यहां पर आपके पास एक वर्ड है बर्स्ट आउट. इट इज बेसिकली अ फ्रेज. जैसे मुहावरा होता है उर्दू में, इसी तरह से बर्स्ट आउट भी एक मुहावरा है, इडियम है, एक फ्रेज है. ठीक है, व्हाट डज इट मीन? इट हैज टू मीनिंग्स. ठीक है, इसके दो मीनिंग्स हो सकते हैं. टू स्टार्ट डूइंग समथिंग सडनली, नंबर टू टू से समथिंग सडनली. कोई चीज, कोई काम अचानक से करना शुरू कर देना. फॉर एग्जाम्पल, दे बोथ बर्स्ट आउट लाफिंग. वो अचानक से हंसना शुरू हो गए. ठीक है, किसी काम को बिल्कुल अचानक से शुरू कर देना, ऑल ऑफ अ सडन कोई काम आप करने लग जाएं, दैट इज कॉल्ड बर्स्ट आउट. और दूसरा मीनिंग इसका क्या है? टू से समथिंग सडनली, और या फिर कोई बात अचानक से शुरू कर देना. फॉर एग्जाम्पल, एवरीवन बर्स्ट आउट सरप्राइज एज ही वॉक थ्रू द डोर. जैसे ही वो दरवाजे से अंदर आया, सबने उसको जोर से कहा सरप्राइज. जैसे कि हम किसी के बर्थडे के अंदर किसी को सरप्राइज देते हैं, तो हम अचानक से जैसे ही कोई एंटर होता है, जिसकी बर्थडे होती है, उसको हम कह देते हैं. तो अचानक से कोई बात कहना शुरू कर देना या अचानक से किसी काम को शुरू कर देने को हम कहते हैं बर्स्ट आउट. ठीक है, जो वर्ड मीनिंग्स मैं आपको बताती जा रही हूं, यू शुड बी नोटिंग देम डाउन इन योर कॉपीज. ओके, एंड आई वॉज फिल्ड विथ सच डिलाइट. डिलाइट मीन्स टू बी हैप्पी. अचानक से सब गाना गाना शुरू हो गए. एंड आई वॉज फिल्ड विथ सच डिलाइट एंड आई वॉज सो मच हैप्पी टू हेयर द सॉन्ग एज प्रेजेंट बर्ड्स मस्ट फाइंड इन फ्रीडम. और मेरी कैफियत क्या थी उस वक्त? आई वॉज फीलिंग लाइक द बर्ड्स हु आर फ्रीड फ्रॉम देयर प्रिजन, हु वर प्रेजेंट एंड नाउ दे आर फ्री टू फ्लाई इन द स्काई. तो मैं भी ऐसा ही फील कर रहा था जैसे परिंदों को आजाद करके आसमान में छोड़ दिया जाता है. Winging widely across the white orchards and dark green fields. वो उड़ना शुरू करते थे. Winging means to open up their feathers and start to fly in the sky. Winging wildly, यानी पागलों की तरह से हवा में उड़ना शुरू करें, यानी अपने पर फड़फड़ाए और भागना शुरू कर दें, यानी कि तेजी से के साथ जो है वो हवा में उड़ना शुरू कर दें. Across the white orchards. व्हाइट ऑर्चर्ड्स किसको कहते हैं? व्हाइट ऑर्चर्ड्स कहते हैं बेसिकली उस ऑर्चर्ड को जहां पर मुख्तलिफ किस्म के ट्रीज उगाए जाते हैं फ्रूट्स के. बट व्हाइट ऑर्चर्ड एक जगह है. इट इज अ रीजन एंड विलेज लोकेटेड इन टिमेरिया, फेमस फॉर इट्स फ्रूट्स ऑर्चर्ड्स हायर इन द प्लेस. ठीक है, व्हाइट ऑर्चर्ड्स एक जगह है, एक गांव है जो मशहूर है अपने डिफरेंट ऑर्चर्ड्स की वजह से, डिफरेंट फ्रूट ट्रीज के रीजन्स की वजह से. तो उसका नाम ही व्हाइट ऑर्चर्ड्स रख दिया गया है. दूसरा यहाँ पे क्या वर्ड यूज किया? डार्क ग्रीन फील्ड्स. फील्ड्स किसको कहा जाता है? द पीस ऑफ लैंड वेयर क्रॉप्स आर ग्रोन. वो खेत खलियान जहां पर मुख्तलिफ किस्म के फल सब्जियां, गेहूं, ये सब चीजें उगाई जाती हैं, इनको कहा जाता है फील्ड्स. तो विंगिंग वाइल्डली अक्रॉस द व्हाइट ऑर्चर्ड्स एंड डार्क ग्रीन फील्ड्स
on and out of sight. On मतलब higher and higher, यहां तक के out of sight, गायब हो गई नजरों से. ठीक है, तो यहां पर first stanza के अंदर poet ने यही describe किया है कि मैं बहुत खुश हुआ जब मेरे साथियों ने गाना गाना शुरू कर दिया अचानक से. बिल्कुल ऐसा महसूस हुआ जैसा कि मैं हवाओं में उड़ रहा हूं और मुझे कैद से रिहाई मिल गई है. अब आ जाइए सेकंड स्टैंजा के अंदर. एवरीवन्स वॉइस वाज सडनली लिफ्टेड एंड ब्यूटी केम लाइक द सेटिंग सन. अचानक से सबकी जो आवाजें थी बहुत ज्यादा बुलंद हो गई. लिफ्टेड मतलब बुलंद हो जाना. राइट दीज मीनिंग्स ऑल्सो इन योर कॉपी. Delight means to be happy and lifted means higher and louder. बढ़ जाना और तेज हो जाना, बुलंद हो जाना. And beauty came like the setting sun. और beauty किस तरह की थी, यानी उसकी जो खूबसूरती थी उस गाने की, वो कैसी थी? जैसे कि सूरज डूबते वक्त आपको नजर आती है कि आसमान कितना खूबसूरत और हसीन नजर आ रहा होता है. Setting sun means sun going down. सूरज का डूब जाना. नेक्स्ट इज माई हार्ट वॉज शेकन विद टीयर्स एंड हॉरर. मेरा जो दिल था वो शेक कर रहा था, वो क्या कर रहा था, धड़क रहा था, कपकपा रहा था विद टीयर्स, यानी मेरे दिल में आंसू. आंखों के बजाय ये महावरतन कहा कि मेरे दिल जो थे, वो दिल जो था बहुत जैसे हमारे खुशी के आंसू होते हैं, बिल्कुल इसी तरह से मेरे दिल से आंसू बह रहे थे. एंड हॉरर ड्रिफ्टेड अवे. और खौफ जो था, जो फियर था, हॉरर मीन्स खौफ, हॉरर मीन्स फियर, ड्रिफ्टेड अवे वो गायब हो गया था. ड्रिफ्टेड का मतलब मैंने आपको बताया था ना, किसी चीज का आहिस्ता आहिस्ता जो है वो चले जाना, पानी या हवा का किसी चीज को हल्के से उड़ा ले जाना. तो यहां पर भी जो खौफ था दिलों के अंदर वो गायब हो गया. Oh, but everyone was a bird. लेकिन हर एक यहाँ पर एक परिंदा था. And the song was wordless. और जो गाना था वो बगैर अल्फाज के था. The singing will never be done. तो जाहिर सी बात है, जो गाना जिसमें अल्फाज ही ना हो तो वो गाना क्या होगा, वो गाना कभी गाया ही नहीं जा सकता. Shaken के मीनिंग भी लिख लीजिए. Tremble, मूव साइड टू साइड विद रैपिड मूवमेंट्स. अचानक से धड़कना शुरू हो जाना, अचानक से घबराना, अचानक से इंसान को कपकपाहट तारी हो जाए, दैट इज कॉल्ड शेक. एंड शेकन इज द सेकंड फॉर्म ऑफ शेक. नाउ माय डियर स्टूडेंट्स, लेट मी एक्सप्लेन यू व्हाट इज गोइंग ऑन इन द पोम. बेसिकली दीज आर टू स्टैंजास इन विच द पोएट इज ट्राइंग टू एक्सप्रेस हिज फीलिंग्स अबाउट the horrors of war and how he feels when the horrors of war are getting away, right? So in the first stanza it is very clear that everyone when started to sing, the poet starts to feel very much delighted, very much happy, very much glad, and he was feeling like he was freed from the prison and he is now free to move here and there, like the bird is freed from the prison and he is freed to fly away in the sky. There is a suggestion that the delight is related to a feeling of relief and indeed release. He likens it to the feeling a bird that has been caged must feel when it is freed and allowed to fly away. यानी यहाँ पर जो ये word use किया ना delight का, कि उसको बहुत ज़्यादा खुशी हुई, तो या तो ये खुशी इस बात की है कि उसको सुकून मिला, यानी कि इस खौफ में और परेशानी के आलम में कोई गाना गाना शुरू कर दे तो उससे आपको तस्कीन मिलती है, और या फिर ये खुशी जो थी वो रिलीज होने की, यानी कि आजादी की खुशी थी. ठीक है, यहां पर दोनों मीनिंग्स हो सकते हैं. विंगिंग वाइल्डली अक्रॉस द वाइड. ठीक है, यहां पर उसने क्या कहा कि किस तरह से बिल्कुल मतलब आपे से बाहर हो जाए, जैसे आजादी में इधर से उधर, उधर से इधर भागता फिरे. ऑन ऑन एंड आउट ऑफ साइट, यानी इतना हवा में उड़े परिंदा कि वो नजरों से ही ओझल हो जाए, नजरों से ही गायब हो जाए. बिल्कुल इसी तरह से मेरी भी फीलिंग्स थी. फिर सेकंड स्टैंजा के अंदर भी पोएट इतना ज्यादा खुशी का इजहार अपने कर रहा है कि वो यहां पर अपने वर्ड्स को सही से एक्सप्रेस भी नहीं कर पा रहा.
So image becomes more difficult to analyze than it was in the first one. This was very much straightforward and clear, but this is a bit tricky. So we need to understand what the poet is trying to describe in the second stanza. Here you see first he is describing the sound of everyone, the voice of everyone is lifted, that it is became higher and louder. But then he said, and beauty came like the setting sun. Here he is trying to compare the beauty of the singing of the song with the setting sun. So what does saying and beauty came like the setting sun mean here? It is actually speaker is so overwhelmed that he cannot express his delight in straightforward conventional language. He is so much over delighted. कभी कभी हम खुशी से पागल हो जाते हैं तो हमें कुछ पता नहीं चल पा रहा होता कि हम अपनी खुशी का इजहार किस तरह से करें. तो हम जो है वो ऐसी बातें कर रहे होते हैं, ऐसी हरकतें कर रहे होते हैं जो हमें खुद भी समझ में नहीं आ रही होती. सो दिस इज वॉट इज हैपनिंग टू द पोएट दैट ही इज ट्राइंग टू डिस्क्राइब दिस वर्ड एवरी वन्स वॉइस टू द ब्यूटी एंड देन ही इज कम्पेयरिंग द ब्यूटी विद दिस सेटिंग सन. सो ही इज ट्राइंग टू से दैट एवरी वन इज सो loud and so deep in the singing that it seems like setting sun when the sun tries to drop down. And then in the next line he is saying, my heart was shaken with tears and horror drifted away. So the poem then is not about joy that the war is over, but rather a temporary and spontaneous desire to sing as a way of keeping one's spirit up during the time of death, warfare एंड अनसर्टेनिटी. ठीक है, तो यही बात हो रही है कि शायद ये जो खुशी थी वो टेम्परेरी थी और यहाँ पर जो जंग है उसके खत्म होने की बात नहीं हो रही, बल्कि यही बात हो रही है कि जो इस जंग के मौके पर इस तरह के गाने से इनको दिल में थोड़ी सी जो है वो खुशी और सुकून और थोड़ी देर के लिए अपने तमाम गमों को भूल गए और ये बहुत ज्यादा खुश हो गए. ओ बट एवरी वन वॉज अ बर्ड एंड द सॉन्ग वॉज वर्डलेस, द सिंगिंग विल नेवर बी डन. सो वी नीड टू फाइंड आउट वट डज दिस मीन. ओ बट एवरी वन वॉज अ बर्ड एंड द सॉन्ग वॉज वर्डलेस, वट डज इट मीन. हियर द सेंस दैट द लिसनर्स एक्सपीरियंस इज सबलाइम एंड टाइमलेस इज प्रोफाउंड मूविंग बियॉन्ड वर्ड्स सजेस्ट हियर अ रिलीजियस इमेज ऑफ द इटर्नल singing of a man. What does it mean? It means that it was the listener's experience, right? He is trying to describe the religious image of the eternal singing of a man. ठीक है, ये यहाँ पर चीजों को religious way के अंदर लेके गए हैं कि यानी जबान से वो शायद नहीं गा रहे थे लेकिन दिलों में इतना सुरूर था और जैसे इंसान मतलब अपनी खुशी और मस्ती और अपने सुरूर के अंदर बिल्कुल अपने जैसे दिलो दिमाग के अंदर कोई चीज उसके छा जाए, यहाँ पर उनका भी खुशी का यही आलम था जब जो है वो जंग अपने खत्म होने की तरफ आई है. ठीक है, सो आई होप स्टूडेंट्स दैट इट इज वेरी मच क्लियर टू यू. यू वुड हैव लर्न्ड ऑल द डिफिकल्ट वर्ड मीनिंग्स फ्रॉम द पोम एंड इफ यू हैव एनी सॉर्ट ऑफ क्वेश्चंस, एनी सॉर्ट ऑफ क्वेरीज, एनी सॉर्ट ऑफ problems, you can ask me in the comment section. Please like the video, share it with your friends. We'll inshallah discuss the question and answers in the next video. So stay tuned. Take care. Allah Hafiz.